दोस्तों, क्या आप अपने डॉग को रोज़ दूध देते हो? लेकिन क्या आपको पता है दूध आपके डॉग के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है या फिर नुकसानदेह हो सकता है? देखिए, कई बार दूध देने से हमारे डॉग को दस्त लग जाती है, जैसे लूज़ मोशन, उल्टी हो जाती है, वोमिटिंग होती है, पेट में दर्द होता है, जैसी समस्या यहाँ पर हो सकती है, जो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आपके डॉग को दूध देना चाहिए या नहीं है। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राहुल, वेटरनरी फिजिशियन पेट काउंसलर और डॉक्टर राहुल पेट केयर सीरीज़ में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। चलो फ्रेंड शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, हमें सबसे पहले जानना पड़ेगा कि क्या डॉग में दूध देना सही है या नहीं है। देखिए, कुछ डॉग जो होते हैं यहाँ पर थोड़ी मात्रा में दूध देना इनको कभी-कभी सुरक्षित होता है। इससे क्या होता है, जनरली दूध में जो कंटेंट होते हैं उसमें कैल्शियम होता है, प्रोटीन होता है और एनर्जी काफ़ी मात्रा में होती है, जो कभी-कभी कमज़ोर या बीमारी डॉग को काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। लेकिन याद रखें, दूध को रोज़ाना देना सही होता है क्या, ये भी हमें जानना पड़ेगा। तो देखिए, दूध जो होता है बहुत से डॉग में होती है लैक्टोज इंटॉलरेंस, ठीक है? तो इसका मतलब ये होता है कि उनका शरीर दूध में मौजूद जो लैक्टोज होता है उसे पचा नहीं पाता है। तो ऐसी स्थिति में दूध पीने के बाद बहुत बार हमारे जो डॉग्स होते हैं, पपीज़ होते हैं, उनको लूज़ मोशन होती है, वोमिटिंग होती है, गैस और फिर पेट फूलना यहाँ पर चालू हो जाता है, पेट में दर्द भी चालू हो जाता है। अगर आपके डॉग में ये लक्षण दिखाई देते हैं तो दूध यहाँ पर आपको तुरंत बंद कर लेना है। देखिए, एडल्ट पपीज़ और जैसे हमारे छोटे पपीज़ जो होते हैं उन्हें हमें कब-कब और कैसे-कैसे देना है। देखिए, छोटे पपी के लिए दूध काफ़ी अच्छा होता है। जनरली अगर माँ का दूध मिलता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर माँ का दूध उपलब्ध अगर वहाँ पर नहीं होता है तो पपी का स्पेशली मिल्क रिप्लेसर इस तरह से आता है, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हो, सारे बहुत सारी कंपनी के अवेलेबल होते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो साधारण गाय या भैंस का दूध जो होता है ये छोटे पपी के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होता है, वो आपको बिल्कुल नहीं देना है। अगर गोट मिल्क अवेलेबल है तो उसको डाइल्यूट करके वहाँ पर दे सकते हो। अब देखिए, बड़े जो डॉग्स होते हैं, बड़े डॉग को अक्सर जो होता है दूध पचने की क्षमता काफ़ी ऑटोमेटिकली धीरे-धीरे कम हो जाती है। इसलिए दूध देने से पहले आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि दूध बड़े डॉग को ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर देना नहीं चाहिए। अभी हमें पता करना होगा कि दूध जो होता है छोटे पपी में, मीडियम साइज़, लार्ज साइज़ में कितना-कितना यहाँ पर देना चाहिए। तो दोस्तों, छोटे जो पपीज़ होते हैं उसमें आप यहाँ पर नियर अबाउट हाफ कप यहाँ पर मिल्क दे सकते हो। मीडियम साइज़ का डॉग जो होता है उसके आप 1 कप दे सकते हो। अगर बहुत ही बड़े लार्ज साइज़ के डॉग है तो हार्डली आप वहाँ पर भी उनको भी 1 या डेढ़ कप के ऊपर दूध यहाँ पर नहीं देना है। और ध्यान रखिए, दूध जब भी आप दे रहे हो तो उनको हमेशा डाइल्यूट करके देना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए, दूध की जगह आप दूसरे विकल्प भी बहुत सारे होते हैं, जैसे दही होता है जिसे कर्ड कहते हैं, छाछ जिसे हम बटर मिल्क कहते हैं, या गोट मिल्क भी यहाँ पर दे सकते हैं, क्योंकि ये पचने में काफ़ी आसान होता है और उसमें प्रोबायोटिक काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होते हैं। ध्यान रखिए, आपको इंपॉर्टेंट वार्निंग हम यहाँ पर देना चाहेंगे। अगर आपके डॉग को पारो वायरस इन्फेक्शन लग गया है या फिर गैस्ट्रोएंटेराइटिस है, डायरिया है, ऐसी समस्या जब भी होती है तो हमें यहाँ पर मिल्क बिल्कुल भी वहाँ पर बंद कर देना पड़ता है। देखिए, हमें ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि छोटे बच्चे जब भी होते हैं तो उसमें थोड़ी मात्रा में यहाँ पर हमें जो दूध होता है काफ़ी सुरक्षित होता है, लेकिन कोई-कोई डॉग में दूध देने से पेट यहाँ पर खराब हो सकता है। इसलिए हमेशा ध्यान रखिए, डॉग के अपने डाइजेशन के अनुसार आपको वहाँ पर डॉग को दूध देना है। तो दोस्तों, ये आपको जानकारी अगर उपयुक्त लगती है तो हमें लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और पेट पेरेंट्स के साथ भी शेयर करने की कोशिश करें। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, स्टे कनेक्टेड। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसे लगी हमें इनबॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। आपके पेट की छोटी-मोटी कुछ प्रॉब्लम है तो इनबॉक्स में कमेंट कीजिए, हम उसको आपको सॉल्यूशन देने की पूरी कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, हम यहाँ पर ऑनलाइन कंसल्टिंग प्रोवाइड करते हैं। अगर आपके पेट में कुछ प्रॉब्लम है जो काफ़ी दिन से सॉल्व नहीं हो पा रही है, या फिर आप किसी सेकेंडरी ओपनिंग को देख रहे हो, तो नीचे दिए नंबर पे आप हमें यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको टेक्स्ट मैसेज कीजिए, यहाँ पर हमें वीडियो भेजिए, फोटो शेयर कीजिए, तो इसके बाद इस तरह से हम यहाँ QR कोड भेजेंगे, वो स्कैन करके आपको वहाँ पर हमारी छोटी सी कंसल्टेशन फीस पेड करनी है। उसके बाद यहाँ से वीडियो कॉल करके हम देखेंगे आपके पेट की क्या इशू है, क्या प्रॉब्लम है, हमारे से फेस टू फेस इंटरेक्शन भी हो जाएगी और आपके पेट की जो भी प्रॉब्लम है हम घर बैठे यहाँ से सॉल्व कर देंगे। उसके बाद हम इस तरह से आपको डिजिटल प्रिस्क्रिप्शन भेजेंगे जो यूज करने के बाद आपके पेट की रिकवरी बहुत फास्ट होगी। सो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग, स्टे कनेक्टेड।